सितारे रो रहे थे। एक उत्कृष्ट कहानी। युद्ध का समय बहुत ही भयानक था। हर तरफ त्राही त्राही थी और हर रोज ही गांव में अपने नौजवानों के मरने की खबरें आ रही थी। बहुत ही भयावह माहौल था। लेकिन जब युद्ध समाप्त हुआ और शांति आई तो वह शांति खुशी से वंचित थी और एक अजीब सा वातावरण बन गया था। मुझे लगता है कि युद्ध ने डैडी को बदल दिया था, हम सभी को बदल दिया था। कुछ न कुछ बदलाव तो हर किसी में ही दिखाई दे रहा था, लेकिन मेरे डैडी तो शायद पूरी तरह से ही बदल गए थे। डैडी को हमेशा सितारों से प्यार था। वो हर नाम हर प्रकार के तारों को जानते थे। वो रातों को पहले घंटों बैठकर आकाश की तरफ देखकर तारों को देखते रहते थे और कभी कभी तो उनसे बातें भी करते देखते थे। वो हर एक तारे के पीछे के मिथकों को जानते थे, चाहे वे ग्रीक हो या रोमन या अरबी या नॉर्स। वो भारत की एजटेक की अपाचे की चिरंतियों को भी जानते थे। उन्होंने तारों से संबंधित दुनिया भर की किताबें पढ़ी हुई थी, लेकिन फिर भी ऐसा लगता था कि उनका तारों से लगाव बढ़ता ही जा रहा था। वे तारे और उनसे संबंधित किंवदंतियां या वैज्ञानिक तथ्य ही हमारी सोने के समय की कहानियां थी। जब हम साफ सर्द रातों में रेगिस्तान में चल रहे होते थे तो डैडी एक एक तारे की तरफ इशारा करके उसके बारे में कुछ न कुछ बताया करते थे। आक्रमण के बाद और युद्ध खत्म होने के बाद किसी ने भी तारों की ओर नहीं देखा। हमने अपने घरों की खिड़कियों को बंद कर दिया, रात के आकाश को बंद करने के लिए लाइटें जला दी। सितारों का मतलब खतरा, भय, मृत्यु था। अंधेरे निषिद्ध स्थानों में चलने वाला एकमात्र व्यक्ति डैडी थे। वो रातों को अंधेरे में निकल जाते थे और अकेले ही घूमते रहते। हालांकि उन्होंने जो देखा उसके बारे में कभी नहीं बताया। तब तक नहीं जब तक वो मर नहीं गए थे। मेरे लिए उनके अंतिम शब्द थे, तारिका तारिका सितारे रो रहे हैं, सितारे रो रहे हैं क्योंकि हमने उन पर अपना विश्वास खो दिया, उनके लिए हमारा प्यार खो दिया। मैं अगले दिन बाहर आया अंधेरे में और देखने की कोशिश करने लगा कि डैडी ने ऐसा क्या देखा कि वो कहने लगे थे कि तारे रो रहे थे। जब मैंने तारों को देखा तो मुझे लगा कि डैडी गलत कह रहे थे, सितारे नहीं बोले थे। तारे ठंडे और पराये से हो गए थे। तारों की टिमटिमाहट अब शत्रुतापूर्ण लग रही थी। उस रात मैंने देखा कि तारे भी नहीं रो रहे थे, केवल डैडी ही रो रहे थे। सितारों की खोई हुई मासूमियत पर रोना। बहुत बहुत